किलोली तो डालेंगे भाई। देखो केदारनाथ जाते हैं, जब भी ये बंदा जाता है ना, 2 बार गया, दोनों बार इसकी टांग टूट गया। पहले टूटी, फिर दूसरी बार में दूसरी टूटी है। तो टूटी तो है 2 बार। क्यों टूटी भाई, किस वजह से? इसको जल्दी भोले बाबा से जल्दी मिलने की तमन्ना थी। तो मैं बैठा होता तो फिर ये तेज नहीं भगाता ना। रिपोर्ट लगवाएगा तुम्हारी आईडी पे। मेरे पे अब बाबू रिपोर्ट लगाने वाले ना, पता है रात में गायब कर देता हूँ। और तू तो वैसे ही पास का है।